Good morning to everyone. Am I audible? Can you hear me? I'll come with the microphone. We have some new guests with us. So we thank you for the whole family of Sister Samir and David, sister. Right, so sister, we welcome you. Right, and children here, thank you for that. Thank you for coming. And coming with us. Anybody else new? You're all new creation in Christ, right? Hum sab masih mein naya srishti hai. ठीक है नहीं? आज हम एफिशिएंस का किताब में वापस जाएंगे. एफिशिएंस का किताब उसका तीसरा अध्याय है, उसका कितना है वजन आपने कितने दिन पढ़ाई किया और कल आप लोग गया पूरी के लिए गया वापस आया सो गया ना पढ़ाई किया सो इसलिए आप लोग कोई पढ़ाई नहीं किया लगता है इसलिए मैं क्यों थोड़ा पढ़ाई करेंगे. फॉर दिस रीजन आई बाउ माय नीज बिफोर द फादर. एफिशिएंस चैप्टर 1:3 वर्स 14. फॉर दिस रीजन आई बाउ माय नीज बिफोर द फादर. पॉल इज एक्चुअली प्रेइंग बिफोर द फादर फ्रॉम हुम एवरी फैमिली इन हेवन एंड ऑन अर्थ हर एक स्वर्ग का पृथ्वी का फैमिली का नाम प्रभु से मिला है. That according to the riches of his glory, your Father is actually very rich in his glory. He may grant to you, that is for you and I, right? He may grant you, that's what, to be strengthened. You know, that's what God actually gives us strength, right? That we should be able to strengthen with the power, those of strength and the power through his Spirit. So that the Spirit of the Lord giving us strength and power, right? And in your inner being, that is your inner being, you all have an inner man within you, the new creation in Christ Jesus, inner being, so that the purpose of that Christ may dwell in your heart in faith. Masi Ishwase Amare Andra Chindi. Aap toh mujhe bolenge, mein abhi log Ishwase ye baat ko kyun बात करते हैं मसीह हमारे अंदर विश्वास करने के लिए विश्वास में रहने के लिए देयर इज अ रीजन राइट एंड दैट ही सेज थ्रू फेथ दैट यू बीइंग रूटेड एंड ग्राउंडेड देयर इज अ पिक्चर ऑफ अ बिल्डिंग एंड आल्सो अ ट्री इन लव यू मे हैव अ स्ट्रेंथ इन लव देयर इज अ लव एंड आल्सो यू हैव अ स्ट्रेंथ टू comprehend with all the saints. It is a church. It is not individual things we are talking. It is a church. The breadth, what is the breadth, length, width, or height and depth to know the love of Christ. It is to know the love of Christ. This is actually one way of loving God, but the loving Christ. Love of Christ. Then he says the beautiful way that surpasses knowledge of surpasses all our understanding. The Bible says that God may give you all your need according to His glory, right? The peace that surpasses all our understanding. Anyone paraphrasing? But it is that's what. That you may be filled. You know, that's the time when we actually have to jump in. You know, the Bible says that you will be filled with all the fullness of God. Can you just see the greatness of it? Is it possible that people in this earth to be filled with all the fullness of God? Parameshwar ka sara, jo Parameshwar ka sara paripurnata se hum paripurna. It's a pleroma of pleroma. It's a beautiful way. It's a fullness of God. Oh, I'm speaking other time, that's a Greek, okay. Yes, so we speak unknown time also. Because it is unknown to you, that's why. So,
Yes, brother? Yes. Amen? Are you all with me? Yeah, just read it then. Then we ask a question. Is it attainable? Or this is it possible? Now Paul answers to us with this way. Now to him who is able. Oh. Church, look at the God who is able. Okay? We are not able. How? Senegal sector. Who is able? To who is able? Okay? Is able. To do far more abundantly. It's a far more abundantly than all that we ask or think. It's a revelation, right? Did you read it with the, you know, Bible is very clear when we read it. According to the power at work where? Within us. The according to the power within us. For what? To him be glory in the church. To him be glory in the church in Christ. To him be glory in Christ and the church. Throughout. How long? Throughout all generations. And forever. Is it Paul is going to conclude here? Amen. He said amen. Why? We say amen always in the end. But Paul says amen in between. When he's writing something that is so much important. This is a prayer. Right? It's a prayer. Father, we thank you for this day. Was how's the Paul prayed. A prayer of the pastor. I pray for my dear brothers and sisters here. Oh Lord, I pray that they may be filled with the power of God. They may have a strength. They may know the love of God that surpasses all our understanding, the breadth of it, the width of it, the length of it. Oh Lord, I know that it is you are able to do beyond what we ask of you, Lord. Because it is, we know it is through your Spirit you are going to do. It is through the Christ that who is living in us. We pray that you would strengthen each of us. But Father, we want more closer to you today so that we may know what is to be like a new creation in Christ. That we may know what is to live every day with Christ. That we may be living with the fullness of God. Oh Father, this is our humble prayer to you. Help us today. We ask these things in the name of your Son, Jesus. I think I have finished my teaching. Yes. But it is not. It's a nehiye. Without preaching, yanahiye. There is a manner of prayer. Paul is actually praying something, right? When we look at this, we all pray, right? I think we all prayed in the morning. After some, sume pratne kiya na? Nahi pratne kiya to, bahut bura hai. आप विश्वास करते हैं अभी कोई प्रार्थना नहीं करते हैं वो इस परमेश्वर है करके विश्वास नहीं करते हैं who actually doesn't pray somebody doesn't believe God exists why because he is able to exist by himself right मैं अकेला मेरा सारी चीज कर सकता है मेरे पास ताकत है मेरे पास सब कुछ है मेरे को क्या है प्रार्थना का जरूरत तो नहीं है मैं किसी को भी प्रार्थना करने का जरूरत नहीं है मेरे लिए भी प्रार्थना करने का जरूरी है मेरे पास तक ठीक है दैट्स नॉट द ट्रूथ विद विश्वासी लोग का ऐसा ताकत उन लोगों के पास ताकत नहीं है उन लोगों को मालूम है हम कमजोर हैं हमारे पास ताकत नहीं है हमारे पास ज्ञान नहीं है हमारे पास जीने के लिए मकसद नहीं है हमारे पास प्यार करने के लिए ताकत नहीं है हमारे पास कभी कभी अपना जैसे में बात किया लगता है जैसा पीटर का जैसा परमेश्वर से कभी कभी बात करने के लिए सोच रहा हूँ कभी कभी क्या होता है परमेश्वर के साथ हम चाहते हैं जो पर हम चाहते हैं
मेरा दिल को इच्छा चाहत में I just follow Christ. मैं परमेश्वर के पीछे चलता हूँ. क्यों जाता हूँ? I want something. मैं कभी पूछा नहीं है परमेश्वर आप मुझे से क्या चाहता है. So Paul is actually then also Paul says, you know, he prays such a way. The manner of the prayer Paul is actually doing, he bowed out his knees to the Father. परमेश्वर पिता के सामने क्या करते? वो घुटना करते. क्यों? If I take a pole, it's a powerful fellow, right? If you take a pole, he's a brilliant scholar, and he has a good position. To him to bow down somebody before someone, right? Must be a powerful personality, right? Or किसी के सामने घुटना करके ऐसा, I don't know how to say in Hindi, घुटना, right? We just kneel down. That's what, when we go to God, we should understand how core. We should understand that, who we are, right? वो हमारा पिता है. फिर भी आपने कितना जब पिता के सामने उठना करके पूछते सब चीज. दिस इज व्हाट द प्रॉब्लम समटाइम. यू नो वी थिंक वी आर वेरी क्लोज टू गॉड, देन वी टेक गॉड फॉर ग्रांटेड. हम कभी कभी सोचते हैं परमेश्वर, हम परमेश्वर से बहुत नसीब है, इसलिए क्या कर सकते हैं. आप सोचेगा तो परमेश्वर कभी बदलता नहीं है. हमारा परमेश्वर के साथ जो संबंध बदला, मतलब हम पर एनिमिता शत्रुता, पिता उसने खुद बोला ठीक है मैं तुमको क्या करेंगे, मेरा बेटा करके अडॉप्ट करेंगे. इसलिए परमेश्वर परमेश्वर है. हम परमेश्वर को डर पर डरना जरूरी है. वो राजाओं का राजा है. That's why Paul is just kneeling down anytime. You know, this is a beautiful way of praying. हम जो कलीसिया पे आएंगे, हमारे मन में ये आना चाहिए, मैं किसी के पास जाता हूँ, I'm going to my Father, but He is the God of all. He bowed down. Then He says, through God only, तो वो परमेश्वर से हमको नाम मिला है, right? He says, through that Father. From that Father only all the families of the earth are being named. That's what he says, right? From him, that's what he actually says. We are actually looking at the content of Paul's prayer. Then we will also say that something like a scope of the Paul's prayer. Parameshwar, Paul ka prarthne ka matra aur paripatri kya hai, wo hum dekhenge. और परमेश्वर का पोल का प्रार्थने का विस्तार क्या है. वी विल आल्सो सी दैट, राइट? वी विल आल्सो लुक व्हाट इज द मैनर परमेश्वर को कैसा परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं, और व्हाट इज द मात्रा, वो उसका प्रार्थने का मात्रा क्या है, उसका प्रार्थने का विस्तार क्या है, हम देखेंगे. सो वी आर टॉकिंग इन रिलेशन. हम सबसे पहले ये देखा परमेश्वर का, परमेश्वर के सामने पोल जो प्रार्थना करते हैं उसका जो मानर क्या है, कैसा प्रार्थना करते हैं. आप लोग कैसा प्रार्थना करते हैं? When you are praying, how many of you kneel down and pray? Only Catholics kneel down and pray. No. Anytime we remember about God, God is eternal, invisible, unchanging, everlasting in His being, right? हमारा परमेश्वर नित्य है, इच्छानव है, सर्वशक्तिमान है, आत्मा है. वो सोच के, वो सोच हमारे मन में आएगा, हमारा घुटना क्यों क्या करेंगे. सो दैट्स व्हाट पॉल इज एक्चुअली प्रेइंग. यू नो परमेश्वर के नाम से, वो परमेश्वर के नाम से हम सभी का घर को नाम मिला. आपका घर का नाम है ना, आपने आपका घर का नाम दिया, बिल्डिंग का नाम रखा है, कुछ नाम रखा है. तो सच्ची नाम किधर से आता है? From him. What is the meaning? Both Jewish people and Gentiles are brought together and brought together by one father. So we all have one father and one family name. अभी आपको मैं पूछेंगे आपका फैमिली का नाम क्या है, आप क्या बोलेंगे? परमेश्वर का घराने,
That's one. परमेश्वर का गदान. So from his old families, then he is going to the Father. He is praying for the people. वो परिवार लोग के लिए पॉल क्या करते हैं? प्रार्थना करते हैं. हम मसीह पे आए. मसीह पे आने के बाद परमेश्वर को वापस प्रार्थना करने का जरूरत क्या है? हम ये मन में रखना जरूरी है कि हम मसीह पे आए तो भी हमको हमारा ताकत से नहीं जी सकते. You know that once you come to Lord, you say, I believe the Lord Jesus Christ, He died for my sins. And I know, I confess with my mouth, Jesus died and buried, rose again, God raised Him from the dead. He is coming back. Amen. Yes, that's all my Christian life, right? Hamara Christian jeevan ke liye utna hi kaafi hai na? Ek baar hua, ek baar aisa maine prarthna kiya, ho gaya, ab mera zindagi nahi. इसलिए बहुत प्रार्थना करते हैं. यू ने हाउ वन स्ट्रेंथेंड विद द पावर, राइट? वो हम क्या करना है? दैट इज द फ्रॉम द फादर अकॉर्डिंग टू दिस रिचेस ऑफ ग्लोरी. उसका महिमा के पिता के महिमा के जैसा हमको क्या करना है? ताकत चाहिए. कभी कभी हम ऐसा परमेश्वर का लोग एक ऐसा हम कहते हैं, कभी कैसा जीता है हम लोग, कुछ शक्ति नहीं है भैया, फास्ट कोई सब कुछ ताकत नहीं है. हाँ बराबर, दैट्स ट्रू. बट दैट्स व्हाई परमेश्वर पिता को हम प्रार्थना करना जरूरी है कि रोज उसका महिमा के अनुसार वो हमको क्या देना चाहिए? ताकत. किधर ताकत है? वो क्या परमेश्वर पिता क्या है? होर्लिक्स है क्या? और बूस्ट है क्या? क्या है वो? हम क्या करते हैं? वो वाला सही क्या नहीं है ना? What is the meaning of strengthening us? आपने देखा ना, आप आपको कैसा समझते हैं? आपको जो मजबूत और एक चेहरा समझते हैं और कमजोर चेहरा समझते हैं? You understand what's my question? How do you think about yourself? Are you a strong disciple of Jesus Christ or a very weak disciple of Jesus Christ? जो मजबूत यीशु मसीह का जो चेहरा है ना, वो क्या है? वो परमेश्वर का ताकत से बलवान होता है. उसका सिक्स पैक है ना? You know what is six pack, right? So what, why I'm saying? Because strengthened with the power. That's what he says. वो पिता के ताकत से रोज जाके हम क्या करते हैं? हम पुशअप कर रहे हैं ना, और कुछ खाना खाएंगे और पुशअप करने के लिए जाएगा. जो स्पिरिचुअल मसल्स नीड टू बी स्ट्रेंथन. आपका आत्मा का जो अभी स्ट्रेंथ कैसा है? हाउ इज योर स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ? पास्टर क्या करते हैं? बहुत बिजी है, उधर वो काम करना है, नेट पे क्या करना है, जो क्या क्या नहीं क्या क्या मेरा शिफ्ट क्या है? हाँ वो मालूम है ना, आपका शिफ्ट है और घर में इतना काम है और क्या है पढ़ाई इतना करना ही का है, बहुत कुछ घर का काम इतना करना ही का है. ये सब करने के बाद किधर है? चाहे किधर है, किसके लिए? परमेश्वर के. आप जो कभी आपका गाड़ी को गाड़ी चला के रखेंगे, अंदर पेट्रोल नहीं डाले तो क्या हो जाएगा? See, this is what the Bible tells us. Paul is actually telling us. समझो, विश्वासी लोग, आप जो मसीह पे आया ना, एक बार आया, परमेश्वर का घराने हो गया, परमेश्वर का बेटा हो गया, सब ठीक है. फिर परमेश्वर का बेटा करके जीने के लिए आपके पास ताकत जरूरी है. You need to be strengthened with His power every day. अभी, every day, रोज. अभी इधर से कितना जन एक हफ्ता के लिए खाना खाएगा? आज जाके क्या करेंगे? एक बार जाके महाराजा खाएगा ना वो. एक हफ्ता के लिए हम पूरा खाने के बाद एक हफ्ता के लिए फिर हम खाने का जरूरत नहीं है ना. हम लोग ऐसा विश्वास करते हैं, संडे आएगा बदल सुनेंगे और दूसरा संडे आके सुनेगा ना, इसलिए ऐसा होता है. रोज वी नीड स्ट्रेंथ, राइट? रोज हमको क्या चाहिए? इसलिए बीच में मैं धन्यवाद करता हूँ आप लोग के बीच में क्या है, बाइबल स्टडी के लिए मुझे बुलाता है. हम बैठ के क्या करते हैं? परमेश्वर के बारे में पढ़ाई करते हैं, राइट? कल हम लोग जो परमेश्वर का जो उसका क्या पढ़ाई किया था?
the power house of God, right? परमेश्वर का पावर हाउस के बारे में पढ़ाई की. आपको मालूम है किधर है करके वो? हाँ, फिर बाइबल स्टडी पे आने का. ठीक है, जो परमेश्वर का जो पावर हाउस के जो वो उसके सामने हम जाके परमेश्वर को बोले प्रभु और चाहिए, और कितना चाहिए पावर चाहिए? Strengthened with the power. वो आत्मा के द्वारा मिलते हैं. कभी कभी लोग कहते हैं ब्रदर ऐसा तो हम रसीद में आया जो सेकंड ब्लेसिंग बोलते वो सही है क्या? सेकंड ब्लेसिंग मतलब एक बार मसीह को पाया फिर दूसरे बार जो हमको दूसरा ब्लेसिंग जो पवित्र आत्मा से मिलना जरूरी है वो नहीं है. और वो बात नहीं करते. ये जो सेकंड ब्लेसिंग के बात नहीं है, रोज का ब्लेसिंग है. क्या है ये सेकंड ब्लेसिंग? मतलब एक बार मसीह को मैं पाया, ये मेरे को मसीह मेरा अंदर आया, आत्मा नहीं आया, मेरे को क्या करना है? मैं क्या है कुछ फास्टिंग करना है. ओके, मेरे को लगता है जो आप परमेश्वर को हमारा खाने को बुला लेते हैं, हमें हंगर स्ट्राइक करेंगे वो तो कि मैं मर जाएंगे तो परमेश्वर को क्या है? वो परमेश्वर डरते हूँ पिछू है ना, अभी जो दर्द वैसा भूखा है जो 3 दिन और 40 दिन हो गया मर जाएगा तो क्या करूँ? इसलिए परमेश्वर देते हैं क्या? Please don't think that. It is not. Then आपने आप लोग मुझे बोला ना प्रार्थना करने का जो उपवास प्रार्थना करते हैं उपवास प्रार्थना करने की जरूरत है क्या? मैं परमेश्वर को बोलूं परमेश्वर मेरे को आपका जरूरत क्या ज्यादा है काना से ज्यादा, इसलिए मैं काना भी छोड़ के लिए क्या करते हैं मैं आपके सामने बैठा हूं. परमेश्वर के सामने बैठने के लिए काना छोड़ने का है तो अच्छा है. हम छोड़ते हैं ना जो ये चीज जो ज्यादा चीज करने के लिए हम क्या करेंगे? पढ़ाई के लिए हम नहीं छोड़ेंगे, राइट? वो जो वो करने हमारा शरीर बलवान होने के लिए आपको बहुत अच्छा खाना हम क्या नहीं करेंगे? नहीं खाएगा ना उसको बहुत कैलोरी, इसलिए नहीं नहीं थोड़ा सा खाते. द सेम थिंग द फास्टिंग एंड प्रेयर. हम वी नीड टू फास्ट एंड प्रेयर. वी नीड टू फास्ट टू गॉड. हम परमेश्वर के सामने रहना है इसलिए खाना छोड़ के ठीक है. आप ऐसा मत सोचो मैं काना छोड़ दिया इसलिए परमेश्वर ने मुझे देर करके मैंने काना दिया तुमको कौन बोला काना मत छोड़ के आने के लिए? परमेश्वर काना से मेरे को आपका जरूरत है. आई नीड योर स्ट्रेंथ. आप परमेश्वर कैसा वो करते हैं डस्ट थ्रू द स्पिरिट, राइट? ही डस्ट थ्रू द स्पिरिट इन योर इनर बीइंग. हमारे अंदर आपका अंदर हो रहा काल में जीता है आपको मालूम है? आपका जो एक बाहर का आदमी के लिए क्या करते हैं आप मटन चिकन कुटन सब खाते हैं है ना, फिर अंतर का आदमी के लिए क्या खाते हैं आप लोग? पास्टर रोज मैं उठ के 2 वचन पढ़ता हूं. मैं क्या है आज सुबह उठ के मेरा 1 चपाती मैं खाता हूं. आपका शरीर कैसा रहेगा? You know, that's what the problem. We need to be strengthened with the through the spirit of God, right? पवित्र आत्मा से हम रोज इसलिए वैसा करना ही तो क्या होता है? We are actually talking the matter of prayer, okay? Manner of prayer. हम प्रार्थना किया जो देखा परमेश्वर को पॉल का प्रार्थने का तरीका क्या था कि अभी हम लोग क्या करते हैं मात्रा क्या है परमेश्वर पॉल का प्रार्थने का मात्रा मात्रा मालूम है ना उसको क्या है दूसरा जो शब्द उसको लिखा रखा था परिपत्ति क्या है परिपत्ति क्या है द मैटर और द कंटेंट क्या है उसका जो क्यों प्रार्थना करता है हम जाओ उठ के प्रार्थना करेंगे पिता परमेश्वर मेरा बेटी को संभालो मेरे के आदमी को मार ले वैसा उसका प्रार्थना मेरे को बहुत अच्छा लगता पिता परमेश्वर मेरा मकान दुकान मेरा बीवी भाई सबको आपको सबके लिए धन्यवाद आज संभाल दीजिए यीशु मसीह के नाम से. चाहिए तो भाई उसका नंबर देगा आप जाके सुनो उसका प्रार्थना. फिर मैं आप कोई आप ही ऐसा प्रार्थना करें तो आज इसे स्टॉप करना है. ओके, सो दिस इज व्हाट द मैटर. ओके, द कंटेंट और द मात्रा उसका प्रार्थना का मात्रा क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल ही एक्चुअली प्रेड फॉर व्हाट? ही एक्चुअली प्रेड फॉर उसने
परमेश्वर के पिता के सामने जाके ऐसा प्रार्थना किया, परमेश्वर हमारा चर्च का जो एफिशियल लोग है ना, उन लोगों को सबको शक्ति चाहिए, स्ट्रेंथन चाहिए। वो कैसा देने के आत्मा के द्वारा उसका जो आंतरिक व्यक्ति जो है उसके अंदर मजबूत होना जरूरी है। उसका आंतरिक मनुष्य मजबूत होके उसके अंदर मसीह वास कर लेता है। परमेश्वर से हम पवित्र आत्मा को यीशु मसीह से हमको दूर नहीं कर सकते। एक बार पवित्र आत्मा हमारा यीशु मसीह आया, उसके साथ कौन भी आता है? पवित्र आत्मा भी आता है। पवित्र आत्मा हमारा अंदर है। बार बार ऐसा बुलाने की जरूरत नहीं है, बोलने का परमेश्वर और क्यों परमेश्वर ऐसा करता है? इसलिए पिता को अच्छा रखते हैं, बेटी लोग और बेटा लोग उसके साथ, पिताजी एक काम करो, एक साल के लिए मेरा पूरा सब कुछ दीजिए, मैं जाएगा, ऐसा है ना? ऐसा लगते है क्या? नहीं, अच्छा नहीं देंगे ना, जो जाएगा, डैडी ये चाहिए, हाँ ठीक है, तो वो चाहिए, हाँ ठीक है, तो संपर्क बढ़ते रहते हैं ना। पिता के सामने जाके पूछेंगे, पिता ये आज इतना जरूर और काम है मेरे को मालूम है। एक आदमी ने बोला, आज मेरे को बहुत काम है, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं? आई विल प्रे मोर, टुडे आई हैव मोर वर्क टू डू। आपका ऑफिस का काम भी कुछ भी काम हो, आप कितना पाप प्रार्थना करके जाएगा ना, आई टेल यू दैट्स अ गारंटी, बिकॉज आप यीशु ने ऐसा कहा था, मुझे छोड़ के तुमको कुछ भी नहीं कर सकता है। यस, यू ट्राई इट, end of the day you will mess up everything by yourself, but you strength go with God and pray, Father today I need to do lot of work, aaj mere ko utna bahut kaam karna hai, itna karna hai, main parmeshwar ke samne baitha hu, mai battery zyada ye pura charge nahi ho to mobile ko kya ho jayega, 50% idhar se weak hone ke pagle karo, pura charge karna hai, kitna charge hai? कभी कभी हमारा 20% होता है, 20% होता है, कभी जीरो भी। इस द क्रिश्चियन लाइफ इज अ प्रेयर इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। पॉल इज एक्चुअली सेइंग मेरे को परमेश्वर का एक नया सृष्टि का तरीका से जीना जरूरी है। बहुत चैलेंजेस है, वो मैं देखे तो चैलेंज है, बात करने का चैलेंज है, वो उसके साथ झगड़ा करने का भी आई सब पूरा चैलेंजेस आते हैं। इसलिए मेरे को क्या चाहिए? पावर, the inner man, right? So then it is actually going more that Christ may dwell in your hearts through faith. उसके पैसे हमारे अंदर विश्वास से स्थिति रह गए। विश्वास और चाहिए आपको? एक बार विश्वास किया ना, फिर वापस विश्वास का जरूरत क्या है? Do you think that you know once I believe, विश्वास is over? नहीं है, ये जो रोज विश्वास चाहिए आप, विश्वास आपको विश्वास है, इसलिए परमेश्वर के सामने जाके प्रार्थना करते हैं ना। क्यों प्रार्थना नहीं करते हैं? अब परमेश्वर है करके नहीं, विश्वास नहीं करते। परमेश्वर के सामने जाए तो मेरा कार्य हो जाएगा, अब विश्वास नहीं करते। परमेश्वर के सामने जाए तो ताकत मिलेगा, वो भी विश्वास नहीं करते, इसलिए प्रार्थना नहीं करते, इसलिए विश्वास भी नहीं। समझ गया ना? इसलिए प्रार्थना करना जरूरी है। मैं ऐसा मैं धन्यवाद दे रहा हूं, हमारा 3-4 आंटी लोग अभी जाके क्या करते हैं, प्रार्थना चालू किया। प्रार्थना क्या किया? प्रार्थना का उत्तर आया है क्या? आया। अभी हमको 2 कॉन्टैक्ट करने मिला है चर्च से। वो लोग मुझे एक दिन बोला, एक आंटी ने बोला, ये लोगों के लिए प्रार्थना करने के लिए बोला, आज शाम को अभी परमेश्वर की इच्छा है तो हम आज फिर आज जाके उन लोगों को मिलने के लिए जा रहा हूँ। एक सिस्टर का नाम है कल्पना है, दूसरा एक सिस्टर का नाम है मोनिका है। प्रार्थना करना जरूरी है। आप लोग प्रार्थना करते हैं क्या परमेश्वर कलीसिया का भाई बहनों के लिए और कलीसिया में जो पास्टर के लिए आप मेरे लिए प्रार्थना करते हैं ना? थैंक यू, मैं आपके लिए आज प्रार्थना किया, आज सुबह प्रार्थना किया, शाम को भी करते हैं। मेरा प्रार्थना यही है, मुझे ताकत दीजिए सभी के लिए प्रार्थना करें। इसलिए क्या होता है, ऐसा हम प्रार्थना करने के टाइम में उसमें से बाय प्रोडक्ट आते हैं, हम मजबूत हो गया, आत्मा हमारा जीने के लिए हमारा अंदर कार्य करने चालू किया, उसके बाद क्या होता है, ऐसा रूटेड एंड ग्राउंडेड इन लव, वो अभी क्या है,
हम ऐसा बोलेंगे प्यार नहीं है। ये प्यार क्यों नहीं है? प्रार्थना नहीं है। If I say that word, will you agree with me? क्यों कलीसिया में प्यार नहीं है? आपको मालूम है एक कलीसिया को यीशु मसीह ने जो प्रकाशित वाक्य में एक वो यीशु ने बोला था इतना प्यार किया था पहले मुझे अभी तुम्हारा पहला प्यार किया। पहला प्यार मतलब क्या है? जो शादी हो गया ना उसी दिन का प्यार। शादी हो या नहीं है तो आप लोग मुझे ब्रदर मुझे कैसा मालूम है शादी हो या नहीं है तो क्या है? अब यीशु मसीह को जो पीछे आया ना यीशु मसीह, यीशु मेरा पाप के लिए मरा, उसी टाइम आपका जो प्यार था अभी भी है क्या? आप जो विश्वास पे मसीह आपको ले के आया, आपका पाप का क्षमा मिला, उसी टाइम आपको जो प्यार मसीह में क्या साथ था, अब वो प्यार है क्या दीदी? और पंदा हो गया ना। इसलिए हम प्रार्थना करना जरूरी है परमेश्वर का ताकत से हमको हमारा आंतरिक मनुष्य मजबूत होएगा। मजबूत होने के बाद हम उसको और प्यार करने लगेगा। राइट, वी शुड बी लविंग। राइट, वी शुड बी लविंग that we may have a strength to comprehend with all the saints. जो अभी क्या है? अभी पॉल क्या है? इसको स्कोप क्या है? मतलब ये हमारा पॉल का प्रार्थना का विस्तार क्या है? It's a very very broad one, right? उसका प्रार्थना का विस्तार बहुत है। मसीह हमारे अंदर जिएंगे और हमारा प्यार बहुत बढ़ेगा ना। किसके प्यार बढ़ेगा? परमेश्वर को हम प्यार करेंगे, परमेश्वर का लोग के भी। That grounded in love, you may have a strength to comprehend all the saints. उसका हमारे अब इधर क्या है? थोड़ा इधर एक पॉल ने एक थोड़ा ट्रिक डाला है। और मतलब क्या है? जो एक व्यक्ति का कार्य नहीं है, कलीसिया के बारे में बात करते हैं। कलीसिया का हम रोज हम प्रार्थना करेंगे, कलीसिया को ताकत मिल जाएगा। इसलिए हमको परमेश्वर का प्यार के बारे में और जानकारी मिलेगा। और विद ऑल द सेंट्स, राइट, ऐसा ऑल सेंट्स डे है ना हमारा सारे, और उसके बारे में ऑल सेंट्स मतलब कौन है? कलीसिया का सारे लोग के साथ हम क्या हो जाएंगे? परमेश्वर का देन यू विल बी स्ट्रेंथन, राइट, you may have a strength to comprehend. I want to look at one more verse that say, can you read it, that one in the that the verse maybe 15? Okay, go for the sister. कि तुम उसके आत्मा से अपने भीतरी मनुष्यत्व में सामर्थ्य पाकर। कौन सा पितरी मनुष्य? वो कौन सा पितरी मनुष्य? कौन है? आंतरिक मनुष्य, आपका आंतरिक आत्मिक मनुष्य, वो मनुष्य को शक्ति दे और आगे प्लीज बलवंत होते जाओ और विश्वास के द्वारा मसीह बलवंत होते जाने के, बलवंत होते जाने के, कितना बलवंत होते जाने के? 6-7 होगा ना, 6-7 हो जाए, ऐसा है क्या कुछ? हाँ, जो स्पिरिचुअली जिम्नास्टिक करने के लिए वो चाहिए। ओके, आगे आगे प्लीज। और विश्वास के द्वारा मसीह तुम्हारे हृदय में बसे कि तुम प्रेम में जड़ पकड़कर और नेम डाल कर। ओके, तो दो शब्द यूज किया है, जड़ पकड़कर और नेम डाल कर। वो जड़ मतलब क्या है? जाड़ को जड़ होता है ना, जाड़ को जड़ होता है। एक जाड़ बहुत बड़ा है, मतलब उसका मतलब क्या है? उसका जड़ भी बहुत नीचे है ना। एक अच्छा मजबूत बिल्डिंग देखो तो क्या है वो बिल्डिंग में? वो स्ट्रॉन्ग है, उसका अच्छा है, इसका फाउंडेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है। दो शब्द हम मसीह के अंदर जड़ पकड़ के रोज जाना है। एक मसीह के अंदर हम एक फाउंडेशन डाल के हम रोज बढ़ना जरूरी है। अभी हमारा जड़ नहीं तो क्या हो जाएगा? अभी तूफान आएगा तो क्या है? कभी कभी एक अच्छा झाड़ हम देख के तो तूफान आए तो झाड़ क्या करेंगे? थोड़ा ऐसा जाएगा, फिर वापस ऐसा आएगा, है ना? एक बिल्डिंग ऐसा क्या है? ऐसा रुकेगा ना, वो आके ऐसा दिक्कत करेंगे, फिर भी ऐसा जाएंगे।
अपने मार्ग में यीशु ने एक उदाहरण दिया था, जो आदमी ने घर बांधा, एक आदमी किधर बांधा, पत्थर पे मात्र, एक आदमी किधर जमीन पे, है ना, सन पे, ना सन, सन को हिंदी में क्या बोलो, रेती पे बांध, ना रेती बंदर है वो, रेती बंदर तो बना नहीं है, सो रेती पे बांधे रखा है भाई, वो रेती पे बांधा, वो क्या हुआ, तूफान आया, आपने कभी कभी गिर गया क्यों मालूम है क्या? नहीं, हम लोग विश्वासी लोग गिरने वाला नहीं है जो मसीह के जो पत्थर में बांधा है। इसलिए यीशु ने दो शब्द हमारा चित्र, हमारा मन में ऐसा चित्र पकड़ने डाला है, देख तुम परमेश्वर के सामने प्रार्थना कर रहे तो तुम कैसा है, एक जड़ के समान, जो क्या है वो उसका जमीन में, उसका जड़ के समान जमीन में बहुत नीचे उसका जड़ है, इसलिए वो मजबूत है, क्या है? कभी परेशानी आए तो क्या है, नहीं लेगा, क्यों? He is actually strengthened by the power of God. परमेश्वर का आत्मा से रोज मजबूत हो गया, right? रोज एक जार उसका जड़ से कितना कभी पानी निकलेगा, एक कब तक के लिए, एक बार निकलेगा ना, हम लोगों को जाड़ नहीं है ना, जाड़ को तीन चार दिन पानी नहीं दिया तो आपका घर पे जाड़ है ना, उसको पानी नहीं है तो क्या होगा, ऐसा होगा। हम क्या है वो स्थिर होने के, हमारा फाउंडेशन स्थिर होके हम क्या करेंगे, वो होने के बाद, मजबूत होने के बाद, परमेश्वर का जो प्यार का गहराई, वो कैन यू रीड दैट वर्ड्स दैट, ओके, सब पवित्र लोगों के साथ, इसलिए मैं बोला सब पवित्र लोगों के साथ, इसका मैं बहुत क्या है मजबूत, ऐसा नहीं है हमारा भाई और मेरा बहन, मेरा जो सारे जन मजबूत होना है, हाँ, साल के साथ सब पवित्र लोगों के साथ भलीभांति समझने की शक्ति पाओ, शक्ति पाओ पाने का है, और कि उसकी चौड़ाई और लंबाई, हाँ, और ऊंचाई और गहराई कितनी है, क्या यीशु मसीह के प्यार के बारे में, हाँ, परमेश्वर का प्यार का ऊंचाई, चौड़ाई, गहराई और व्हाट इज, इट्स अ फोरफोल्ड डायमेंशन ऑफ गॉड्स लव, परमेश्वर का प्यार का चार प्रकार का बहुत गहराई हो। मैं जो बहुत सारे कोशिश किया उसके लिए उदाहरण देने के लिए कोई नहीं है, इट्स एक्चुअली कमिंग फ्रॉम अ मैथमेटिकल पर्सपेक्टिव, राइट, एक मैथमेटिक्स का पर्सपेक्टिव के जैसा आते हैं, वो क्या है, कितना चौड़ा है, कितना ऊंचा है, एक जाड़ के समान पकड़े दिया था, एक बिल्डिंग के समान दिया था, इतने मजबूत से, कितना नीचे है, कितना जो चौड़ाई बहुत है, लंबाई बहुत है, गहराई बहुत है, इट्स एक्चुअली फोरफोल्ड डायमेंशन ऑफ गॉड्स लव, बहुत है, that you may know the love of Christ. उसके बाद वो बोला सरपास तुम्हारा क्या हो जाएगा, उसने बोला ऐसा सोच के पॉल ने क्या बोला, that you will know with the fullness surpasses knowledge, हमारे जो ज्ञान से नहीं हो सकता है, then उसने क्या कहा, that is the greatest scope of it, right, उसका जो यहाँ कितना है, हम परमेश्वर का just feel that word system, that you may be filled with the fullness of, और मसीह के उस प्रेम को जान सको जो ज्ञान से परे है, वो ज्ञान से परे है, और कि तुम परमेश्वर की सारी भरपूरी तक परिपूर्ण हो जाओ। I don't know how many of you really think that the scope of it to become completely filled, brother, it is possible. Sisters, ये जो हो सकता है परमेश्वर के परिपूर्ण से, we are actually completely conforming to the image of God. नया सृष्टि होने के बावजूद परमेश्वर का पूरा अभी मसीह के समान हम बदल जाएंगे। In him, the fullness of God dwells completely. उसके अंदर परमेश्वर का पूर्णता वास करता है, यीशु मसीह के अंदर। अब उसी के द्वारा
हमारे अंदर मसीह पूरा तरीका से वास करने चालू करेंगे, हम परमेश्वर का परिपूर्णता से क्या करेंगे? मेरा प्रार्थना यही था आपके लिए सुबह मॉर्निंग. I just prayed that in the morning. Lord, I pray that my church people, they may be filled with the fullness of God. Parameshwar ka pura taqat se, Parameshwar se bharne ka. Aisa chalne ke kai mein log dekh rahe hain, kaun chalte jata hai? Parameshwar chalte hai. Kaisa? Parameshwar? This is possible. Yes. Ye possible hai kya? That's why Paul actually put that last place there. Hamare man mein aisa thoda, he aisa ho sakta hai kya? Is it possible? Huh? Ek possible hai kya? Aisa mere ko Parameshwar ke liye pura paripurnata se mere ko bach sakte hai kya log? Ye duniya mein jeene ke samay mein? Ha. Kyun? Usne bola, you are not able. He said, oh, the beautiful, now to Him who is able to do far more abundantly. Now to Him who is able. That's what the praise, and that's what the worship begins. That's what the time, you know, the people, it was a praying, now it's actually started praising, right? Pahade jo prarthana karta tha, abhi kya kiya? Aaradhana shuru kiya, right? It's actually praising. Now it's Him who is able to do far more abundantly. मैं जो चाहता है, कभी कभी ये बजट डाल के हम क्या करेंगे, हम प्रार्थना करने के लिए बोले ब्रदर तुम्हारा पैसा का जरूरत है ना, हम पूछ लेते ज्यादा देने वाला परमेश्वर के, हो सकता है हाँ ठीक है, पर ये बजट उसके लिए नहीं है. ये बजट इसका कॉन्टेक्स्ट से हम पढ़ाई करेंगे तो पैसा नहीं तो भी जीने का ताकत के बारे में बात करते हैं. ये दुनिया में कुछ चीज नहीं तो भी परमेश्वर का ताकत से जीने के बात में बात करते हैं. मेरे को भी कोई चीज नहीं है. दिस इज व्हाट द प्रेयर दैट स्ट्रेंथेंड पॉल इन द प्रिजन. ये जो प्रार्थना पॉल को क्या करता था, प्रिजन भी पारस था उसको. द प्रिजन वाज पारस फॉर पॉल बिकॉज ही न्यू ही वाज फिल्ड विद गॉड. परमेश्वर का जो प्रार्थना किया वो यू नो आई डोंट नो प्रिजन को पारस बनाया. जो मेरा जिंदगी इतना परेशानी इतना, फिर भी मैं क्या करता हूँ, राजा का सामान जीता हूँ. क्यों? Because that's what Paul, right? That's what it is Paul. Now who is whom? He is able. He is able. Please read that verse. जो ऐसा सामर्थ्य है कि हमारी विनती और समझ से कहीं अधिक, हमारे विनती और समझने के अधिक काम कर सकता है. कौन काम करेगा? हम परमेश्वर के सामने जाके प्रार्थना करेगा, उसी टाइम में उसने काम करेगा. कौन? उस सामर्थ्य के अनुसार जो हमें कार्य करता है. जो किधर करेंगे कार्य? हमें. आप बोल सकते हैं आज मेरे अंदर कार्य करेगा हमें. इसीलिए प्रभु को क्या करना है, धन्यवाद करना जरूरी है. उसका आखिरी वाले पैसा है कलीसिया में और मसीह यीशु में उसकी महिमा पीढ़ी से पीढ़ी तक युगानुयुग होती रहे. आमेन. इसलिए कलीसिया के अंदर, मसीह के अंदर, कलीसिया मसीह के अंदर है, मसीह कलीसिया के अंदर है. अजय जो कैसा है, जो आग सब एयर सब जगह पे है, हवा सब जगह पे है, वैसा हम हवा पे अंदर भी है. As the air is everywhere, we are in Christ. As the air is inside of us, the Christ is in us. For Him be glory. Not only that generation, but forever and forever. Amen. हम आज यही सीखा. पॉल का प्रार्थना का तरीका कैसा था? पॉल का प्रार्थने का मात्रा क्या था? पॉल का प्रार्थने का विस्तार क्या था? ये कलीसिया के लिए प्रार्थना है. ये भी हमारा प्रार्थना होना जरूरी है, ताकि
हम ये दुनिया में जीता है इसलिए आज हम उधर से जाने के लिए ये मन में रख के जाना है मैं परमेश्वर का परिपूर्णता से भर के जी सकूं डू यू बिलीव दैट यस इट इज अटेनेबल इट इज प्रैक्टिकल इट वाज प्रैक्टिकल फॉर पॉल पॉल के लिए ये प्रैक्टिकल था एफिशिएंट लोग के लिए प्रैक्टिकल था एक व्यक्ति नया सृष्टि होता है उसके लिए प्रैक्टिकल है आपने मुझे पूछेगा ब्रदर मेरा परेशानी ज्यादा है मेरा प्रार्थना यही रहेगा आपके लिए परमेश्वर आपको ताकत दे ये परेशानी में आपको जट पकड़ के फाउंडेशन होके स्थिर पे रह सकते मैं ऐसा प्रार्थना नहीं कर सकते परमेश्वर ये जो चीज को दूर करे परमेश्वर को कर सकता है कभी कभी परमेश्वर पर हमारा परेशानी दूर नहीं करेंगे हमको क्या करते हैं एक्चुअली स्ट्रेंथन्स अस टू स्टे परमेश्वर क्या करते हैं हमको मजबूत करते हैं ताकि उसी दिन उसको महिमा मिलेगा हम जो प्रार्थना किया परेशानी दूर गया हाँ मेरा तुमने प्रार्थना किया ना इसलिए परमेश्वर क्या करेंगे परेशानी रखेंगे इसलिए पॉल को कहा माय ग्रेस इज सफिशिएंट फॉर यू माय ग्रेस इज एक्चुअली दैट समथिंग दैट मेक यू स्ट्रेंथन इन वीकनेस कभी कमजोर का समय में तुमको मजबूत बनाने वाला ताकत चाहिए परमेश्वर क्या है कभी कभी वो भूल सकते हैं ना नहीं नहीं वो नहीं निकालेंगे वो सहन करने के लिए क्या देंगे सहन करने के लिए ताकत मैं आपको यही विनती करता हूं हम पुल के समान प्रार्थना करना जरूरी है पुल के समान विश्वास करने का जरूरी है हमारा प्रार्थना का यही है प्रभु आज मेरे को ताकत दीजिए ताकि आज मैं आपके लिए आज जो मेरे को लगते हैं 3 घंटा प्रार्थना है 4:30 बजे उठा ये प्रार्थना की प्रभु आज बहुत प्रार्थना के बारे में बात करना है मैं प्रार्थना नहीं किया यस आई प्रेड फॉर यू टुडे आई एम नॉट टॉकिंग समथिंग दैट इज अब्स्ट्रैक्ट मैं आपको जो ऐसा फिलोसफी के बारे में बात नहीं करता मैं प्रार्थना किया आप मजबूत होने हमारा प्रार्थना यही होना चाहिए प्रभु हम परमेश्वर का पूरा परिपूर्णता से हम जीना है आई वॉन्ट टू लिव इन फुलनेस ऑफ गॉड यस इन द फुलनेस ऑफ द न्यू क्रिएशन राइट ए नया सृष्टि का पूरा जिंदगी कितना हो सकता है उतना आई प्रे द लॉर्ड आई वॉन्ट टू लिव दैट न्यू क्रिएशन एक्सपीरियंस थ्रू द स्पिरिट I know you are able. I am not. इसलिए आइए वापस प्रभु के सामने जाके प्रार्थना करें प्रभु हमारे जिंदगी में और कार्य करें Think your eight brothers for now. One of us lead us in prayer. Their permission to know everything is submissive to you. My permission to be happy to be the observance of your community. What a given new path and new religion. Paul ka ye jeevan dekhkar aaj tumhe humne sikhaya permission ki taakat tujhi se milti hai aur teri taakat har yodhi ke samne मिल सकती है परमेश्वर हमें खड़ा रखने के लिए धन्यवाद देते हैं बच्चों के द्वारा तुमने हमें फिर से जगाया परमेश्वर एक नई सृष्टि में जो ताकत है जो आनंद है जो जो संतुष्टि है वो तुमने हमें फिर दिया आज याद दिलाने से धन्यवाद देते हैं हर भाई को हर बहन को परमेश्वर के हम इस जीवन को यूं ही ना लें
हर रोज हर दिन तेरे लिए भूख बढ़ता जाए, तेरे लिए प्यास बढ़ती जाए समझने को परमेश्वर, ताकि हम आत्मिक रीत से ताकतवर हो जाए। वो ताकत हमें दो परमेश्वर, हर कठिनाई का सामना हम करेंगे क्योंकि तू हमारे साथ, तू हमारे अंदर है और हमारे अंदरूनी ताकत तू ही है परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं भाई बुजुर्ग जिनके द्वारा तुम्हें ये हमें सिखाया है। फिर से एक बार हर एक को तेरे हाथ में सौंपते हुए छोटी सी प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, फिर सुनो तो बोलो। नया सृष्टि बनाने के लिए हमारे अंदर ये जो जीवन देने के लिए आपको मालूम है यीशु ने क्या किया, उसको उसका गर्भ छोड़ना पड़ा, उसका सारी महिमा एक मनुष्य के अंदर उसने गुप्त रखा है। आपने कभी यीशु के बारे में कभी सोचा है क्या? आपने बोला यीशु मेरे लिए मरा है ना, यीशु मेरे लिए मरा है। वो स्वर्ग का राजकुमार था, सारे दूत लोग उसको आराधना करता था, सारे चीज परमेश्वर ने उसके लिए बनाया था, उसको कुछ कमी कलील नहीं था। वो दुनिया पे हमारे जैसा ही emptied himself into humanity, उसने खुद एक मनुष्य के अंदर सारे जो परमेश्वर का परिपूर्णता कुछ भी छोड़ नहीं किया था, सारे जो महिमा सब एक मनुष्य के अंदर छुपा के रखा। That was Christ. He was in the form of God. उसने परमेश्वर के समानता पे था, he became in the form of a man, मनुष्य के समानता बन गए, परिपूर्णता से मनुष्य, परिपूर्णता से परमेश्वर। वो हमको ये याद दिलाते हैं सिर्फ परमेश्वर को हमारे जैसा पापियों का प्यार, पाप का कीमत उठा सकते हैं। आपने अभी कभी कितना सोचा है कि आपका जो उद्धार का कीमत कितना है? अभी वक्त होता है मेरा पाप सारे पाप का उतना कीमत उसने खुद उठाया। इसलिए हम वो खोने वो समझना जरूरी है। That's what the Lord's table we are coming. हम अभी प्रभु भोजन में जाने के टाइम में वो ईश्वर को हम याद करते हैं। इसलिए इधर आपके लिए कोई ऐसा जीवन देने के लिए बोला, मैं तुम्हारे जीवन देगा करके बोला, अभी तक दिया नहीं है ना, यीशु ने किया था। That's what it reminds you. He gave his life. He took your death and my death. उसने क्या किया? आपका और मेरा मरण ले लिया। जो आनंद काल का जो मरण परमेश्वर से सदा काल जो नरक में हम जीना चाहिए था वो मरण उसने ले लिया था। Can you imagine that someone taking the whole eternity of you and me on him? He took our sins on उसका शरीर पे उसने क्या किया? He took all sins on his body, right? आपका और मेरा पाप उसका शरीर पे उसने ले लिया। That's what the love of Christ. आप सोचो, आप कभी कभी आपका यीशु मसीह का लहू कितना है वो देखने के लिए, आपका आनंद काल यीशु मसीह नहीं तो आपका नरक में कितना साल रहना है वो सोचना जरूरी है। That's the love of Christ. इसलिए हम प्रभु भोज में हम भाग लेने के जाने समय
एक बार हम ये सोचने आए, प्रभु मैं आपको बराबर लास्ट वीक में हमारा भाई ने वो हम पूछा था, पत्रोस के पूछा था, तुम सच्ची मुझे प्यार करते हो? आखिरी में पीतर ने ऐसा कहा, प्रभु तुमको जानता है। आप प्रभु को वो बोल सकते हैं, लॉर्ड यू नो इट, दैट इज अ पावरफुल वर्ड। ओके, आपने कभी सोचा है क्या, सब जाने वाला प्रभु के सामने आप जानता है बोल रहे, यू नो इट, जो उसका आंचू आंख का जैसा है, उसके सामने कोई चीज ऐसा गुप्त नहीं है। आपका हर एक सोच वो देखते हैं, आपका हर एक जो मुंह से निकला वो आपने किधर किधर गया, आपका मोबाइल में आप क्या क्या देखा और मोबाइल के बारे में क्या क्या बात किया, सब उसके सामने था। उसको प्यार करने की वजह से थोड़ा टाइम के लिए माय लव वाज एक्चुअली गॉन अवे। मैं जो परमेश्वर के ताकत से जीने के अलावा मेरा ताकत से जीने के लिए कोशिश किया, ये सही है। आइए हम प्रभु के मेज पे जाएं। हम ये सब किया, यीशु ने पिता पुत्र और पवित्र आत्मा के गैरवादा बनाने के लिए, उसका पिताजी को हमारा पिताजी बनाने के लिए, उसका परमेश्वर को हमारा परमेश्वर बनाने के लिए कि खुद मेरा बोझ उठाया। The cross of Christ is our praise. यीशु मसीह का जो क्रूस है हमारा प्रशंसा है। क्यों? आपने वो क्रूस उठाया ताकि मैं सदाकाल परमेश्वर के घर में गर्ववादन कर सकूं। ये छोटा चीज है क्या? आइए हम प्रार्थना करने के लिए जा रहे हैं। पिता परमेश्वर, आपने हमको इतना प्यार किया था, आपका बेटा यीशु को हमारे जैसा पापी रूप के लिए देने के लिए आप हमारे अंदर क्या चीज देखा? हाँ प्रभु, हम ये मान रहे हैं, आज भी आप ये देखते हैं आपका बेटे का गुण, आपका बेटे का जो समानता, आपका बेटे का जो धार्मिकता आपने हमारे अंदर डाला, ये सब आपने आपका बेटा को जो प्यार था इसलिए किया है। हमको मालूम यीशु, आपने क्यों मेरे जैसा हमारे जैसा आपको प्यार करने वाला लोगों को जीवन देने के लिए आपने क्रूस पर, उतना भी नहीं था आपका 33 इयर्स में आपका जिंदगी पूरा हमारे लिए अच्छा से प्रभु का वचन पूरा पालन करके जिया। हम धन्यवाद दे रहे पवित्र आत्मा, ये समझने के लिए आपने हमको नया सृष्टि बनाया, हमारे अंदर आपका प्यार डाला है, और इतना भी नहीं है प्रभु, आपको याद करने के लिए आपने एक हमारे लिए एक चिन्ह दिया है, आपका जो शरीर को प्रकट करने वाला रोटी, आपका लहू को जो प्रकट करने वाला याद दिलाने वाला द्राक्षरस, हम उसमें भाग लेने के समय में प्रभु हम विनती करते हैं, हम क्षमा मांगते हैं हमारा सारे पाप को। हाँ प्रभु, हम ऐसा नहीं था, एक कब तो ऐसा नहीं किया, आपके सामने प्रार्थना करने के लिए टाइम निकाला नहीं था, वचन पढ़ने के लिए दूसरे को आपका वचन बताने के लिए हम टाइम निकाला नहीं था, सॉरी, हम क्षमा मांगते हैं। और एक बार आपके क्रूस का जो गुण हमको, उसमें हमारा भरोसा है, आज भी हमको कुछ नहीं कर सकते प्रभु हमारा पाप के लिए, सिर्फ आपका क्रूस के सामने मांग के विनती करते हैं, क्षमा कीजिए, शुभ कीजिए,
आपका आत्मा से भर दीजिए ताकि आपका ताकत से हम जी सकें। बनाई वह सभी के आपका हाथ में मैं समर्पित करता है। क्षमा मांगते हैं उन लोगों की, प्रभु जी क्षमा कीजिए उन लोगों के मन में। आप जो ऐसा पाप है अभी तक कबूल नहीं किया तो प्रभु आपका आत्मा के द्वारा ऐसा कीजिए ताकि वो लोग प्रभु के सामने वो लोग अपने आप को धोखा मत दे। Lord, help them not to be deceived in the presence of you, knowing there is a God who watches over them. I pray, Father. I pray today that your Spirit will work upon their life. We pray for them, Prabhu. Aisa kaire kijiye taki Prabhu ke saamne aake uska man ko dhol ke. Aur hum ye vishwas karte hain, aapne aisa bola tha, hum kabhi hum paap ka hum कबूल करेंगे। आप विश्वास योग्य परमेश्वर है, हमारे सारे पाप से हमको शुद्ध कर सकते हैं। और एक बार शुद्ध कीजिए, हम धन्यवाद दे रहे हैं। प्रभु भोजन में आपके समझ के सोच भाग लेने के लिए सहायता कीजिए। सारे आदर और महिमा हम आपको दे रहा हूँ, प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम प्रार्थना करते हैं।